हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पे आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों को काढ़ा बनाना सिखाते हैं। हमारे काढ़ा बनाने का 16 सामग्री है, हम आपको दिखाते हैं। लौंग, ये है अजवाइन, जीरा, दालचीनी, काली मिर्च, अदरक, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, जावित्री, नींबू, गिलोय, तुलसी पत्ता, लेमन ग्रास, नींबू, सेंधा नमक, हल्दी। इससे हम आज काढ़ा बनाना बताते हैं। इसमें हम डालते हैं पानी काढ़ा के लिए। 4 से 5 लोगों का काढ़ा हम बना रहे हैं। अब इसको हम उबलने देते हैं पानी को। अब इसमें हम सारा सामग्री डालने के लिए इसको कूच लेते हैं, फिर इसमें उबलते हुए पानी में डाल देंगे ताकि खूब पक जाए बढ़िया से। अब ये देखिए हमने कूट लिया है, इसको डालते हैं पानी में पकने के लिए। अब ये पक जाएगा खूब बढ़िया से, तब इसको निकाल के देंगे पीने के लिए काढ़ा। डालते हैं हल्दी, अब डालते हैं सेंधा नमक। अब इसमें हम डाल देते हैं गुड़ को। अब हमारा काढ़ा पक गया है, गैस को बंद कर देते हैं। अब फिर डालते हैं इसमें नींबू। नींबू पकाने से इसमें कड़वाहट आ जाती है। अब इसको हम नींबू डाल के निकाल लेते हैं। निकाल के अब पीते हैं काढ़ा, कप में निकालते हैं।